हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों आज हम बात करेंगे सर्दी, खांसी और जुखाम। ये तीनों एक ही फैमिली के हैं और तीनों में लगभग दवाइयाँ भी एक ही चलती हैं आयुर्वेदिक। अब इनमें हमें करना क्या है? जिस किसी को सर्दी, खांसी और जुखाम है, इसमें आज मैं दवाई बताऊंगा, मेडिसिन 3-4 प्रकार की आयुर्वेदिक, जिसको आप आसानी से यूज कर सकते हैं। सबसे पहली और बेस्ट मेडिसिन है अदरक। अदरक अगर सूख जाती है तो वो फिर हो जाती है सौंठ। दूसरी मेडिसिन है दालचीनी। दालचीनी भी इसमें बहुत अच्छे तरीके उपयोग होती है। और तीसरी मेडिसिन है मेथी दाना। और चौथी मेडिसिन है हमारा खाने का चूना। ये सर्दी, खांसी और जुखाम में बहुत अच्छा उपयोग की जा सकती है। इसके साथ कॉम्प्लीमेंट्री मेडिसिन हम यूज कर सकते हैं तुलसी का पत्ता और काली मिर्च। जिस किसी को सर्दी, खांसी है उसे क्या करना है? अदरक है, अदरक का जूस निकालना है। उस जूस निकाल के आधा चम्मच गरम करना है। गरम करने के बाद उसमें शहद मिला देना है और उसको पी लेना है। इसमें हम देखेंगे हमारी सर्दी, खांसी और जुखाम तीनों बहुत जल्दी धीरे धीरे करके ठीक हो गए। इसके साथ एक उपयोग और कर सकते हैं। अदरक का जूस निकाला आधा चम्मच, तुलसी की पत्ती का जूस निकाला, उसको गरम किया। गरम करने के बाद उसमें थोड़ा शहद निकाल लिया, मतलब तीनों को मिला करके 1 चम्मच मात्रा कर ली और उसको पी लिया। इसमें आप देखेंगे हमारी सर्दी, खांसी बहुत जल्दी धीरे धीरे करके ठीक हो गई। हाँ, एक चीज़ और कर सकते हैं। दूध लें, दूध में आधा चम्मच हल्दी डाल लें, उसको गर्म कर लें, वो भी गरम गरम पी लें। वो भी सर्दी, खांसी में बहुत अच्छे तरीके से उपयोग कर सकते हैं, आराम हो जाएगा। हाँ, जिन लोगों को टॉन्सिलाइटिस हो गया है, अगर 10-15 दिन का ही हुआ है टॉन्सिलाइटिस, तो ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं। हल्दी को दूध में डाल के ही पीना चालू कर दें तो ठीक हो जाएगा। और जिनको क्रोनिक टॉन्सिलाइटिस है, वो आधा चम्मच हल्दी लेकर के अपना मुँह अच्छे तरीके से फाड़ें, उसमें लास्ट हिस्से पे डाल दें और धीरे, जब वो वहाँ पे जाके चिपक जाएगा, धीरे धीरे करके वो जाता रहेगा। तो आप देखेंगे सप्ताह में अगर 2 से 3 दिन भी आपने कर लिया, तो आप देखेंगे आने वाले 10 दिन में आपका टॉन्सिल लगभग 70 से 80% ठीक हो जाएगा। और थोड़े दिन और कर लेंगे तो धीरे धीरे करके बिल्कुल ठीक हो जाएगा। हाँ, कई लोगों की क्या होता है, आवाज़ भारी हो जाती है, गले में खराश बनी रहती है। उन्हें क्या करना है? उनको क्या करना है, 1 गिलास दूध, उसमें आधा चम्मच हल्दी या चौथाई चम्मच हल्दी भी डाल सकते हैं, और 1 चम्मच देसी गाय का घी। इसको अच्छे तरीके से बॉईल करना है और फिर धीरे धीरे करके उसको सिप सिप करके पिए। आप देखेंगे जो आवाज़ भारी हो रही है उसमें भी राहत हो जाएगी। हमेशा खांसी का ठसका आता रहता है या थ्रोट इन्फेक्शन हो गया है, वो भी धीरे धीरे करके बिल्कुल ठीक हो जाएगा। ये बेस्ट आयुर्वेदिक मेडिसिन है इसमें यूज करने के लिए। इनको आप उपयोग करें और ठीक हो जाएगा। हाँ, धीरे से भी, मतलब धोखे से भी कभी भी टॉन्सिल का ऑपरेशन ना कराएं, क्योंकि कई डॉक्टर होते हैं जब जाके बताते हैं बच्चों को टॉन्सिलाइटिस हो गया, तो बोलते हैं ऑपरेशन कर देंगे। ऑपरेशन करके एक बार अगर निकाल दिया, एक बार ऑपरेशन हो गया, तो जीवन भर उसे उसी तकलीफ़ के साथ जीना पड़ेगा, फिर कोई मेडिसिन काम नहीं करेगी। कई डॉक्टर बच्चेदानी के महिलाओं को गर्भाशय को निकालने का बोल देते हैं। अगर ये चीज़ें निकालनी ही होती तो ऊपर वाला देता ही क्यों? आयुर्वेद में बहुत सारी चीज़ें हैं जो वहीं की वहीं बिल्कुल ठीक कर देती हैं उन चीज़ों को। इसलिए ज़्यादा ऑपरेशन के चक्कर में नहीं पड़े। टॉन्सिल तो बिल्कुल इजी चीज़ है, आसानी से ठीक हो जाएगी। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।